अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप सब खैर खैरियत से हो। आज मैं आया हूँ लियारी में। आपको लियारी दिखाना चाहता हूँ। ये बारिश के टाइम लियारी का क्या हाल हुआ है। ये लियारी में बहुत पानी जमा हुआ है। माशाल्लाह लियारी में काम भी बहुत अच्छा कर रहे हैं ये लोग। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, पानी निकाल भी रहे हैं टाइम पे।